अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप। उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे और आपकी दुआ से हम सब भी ठीक हैं। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो इसको लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। ये पाकिस्तान से चीज़ें आई थी और कुछ बच्चों के गिफ्ट्स थे और जो मेरी मदर इन लॉ है उन्होंने खाने बना कर भेजे थे। पाए थे छोटे और साथ में थे गोश्त और कोफ्ते थे और साथ में बिरयानी थी और बहुत मज़े का खाना था और बहुत मज़ा आया। और ये जो उन्होंने ईद के गिफ्ट भेजे थे और मेरी अम्मी वगैरह ने ईद के गिफ्ट भेजे थे वो मैंने आपके साथ टिप्स शेयर किया है। उम्मीद है कि आपको वीडियो अच्छी लगेगी। और ये कुछ चिप्स के पैकेट्स हैं जो इधर से नहीं मिलते हैं, मुझे वो वाले फ्लेवर्स पसंद हैं, वो मेरे हस्बैंड लेकर आए थे। और यहाँ पे ना मिरिंडा की कोल्ड ड्रिंक तो मिलती है लेकिन ना माउंटेन ड्यू की नहीं मिलती और मिरिंडा भी जो होती है ना वो कम खट्टी होती है। और ये स्पेशली वो मेरे लिए ना दुबई एयरपोर्ट से लेकर आए थे। और ये बच्चों की कुछ बैंगल्स हैं उनकी मैंने क्लिप्स शेयर किया है। बैंगल्स भी बहुत अच्छी थी, सारी चीज़ें बहुत अच्छी थी। उम्मीद है कि आपको आज की वीडियो अच्छी लगेगी। अच्छी लगे तो इसको शेयर ज़रूर कीजिएगा और मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा और दुआओं में याद रखिएगा। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। ओके जी, अल्लाह हाफिज़।